Bismillah ar-Rahman Rahim. I start in the name of Allah, the most merciful, the most beneficent. Brothers and sisters in USA, right now I am in Baldia, Karachi. It's a population where the water is not around and people are using brackish water from the underground. The TDS is quite high. So, well, with the efforts of Saaf Paani USA and with the effort of my brother Abdul Majid Adam and through the courtesy of Mr. Mohamed Hanif Omar and Nasim Omar, we have installed one of the RO plant in this locality. You can see there are a lot of children who are studying Quran in the madrasa adjacent to this mosque are around, and beside me the imam of this mosque and the madrasa and the muhtamim of this madrasa is also with me. So this is the 101 RO plant being installed by Saaf Paani, and I really admire the efforts of brother Abdul Majid Adam and his whole team and his colleague Abdul Aziz, who is doing all the good groundwork here in Pakistan. So all in all, it's a great effort to bring clean water to all the people in Pakistan, which is much needed here. The water is not scarcely available and it's not readily available. So the donations which are coming through Saaf Paani, through Abdul Majid Adam, it's doing a great thing in this particular regime. So I thank all of you, all those who have participated in various projects of Saaf Paani, and look forward for more contributions for such RO plants in installations in Pakistan. Before ending, I'll request the Imam and the Muhtamim of this mosque to say the prayers, and inshallah we look forward for more and more such good deeds from other friends in USA. Thank you very much. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillah hamdan kathira. ولك الشكر شكرا كثيرا يا رب لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله يا رب العالمين يا अर्श الكريम. ये भाइयों ने जो RO प्लांट लगवाया है, मोहम्मद हनीफ भाई और मोहम्मद नसीम उमर भाई, है या अल्लाह ये सदक़ा जारिया फरमा और मज़ीद जो है ना RO प्लांट लगाने की तौफ़ीक अता फरमा या रब्बल आलमीन या अर्शिल करीम। हम गुनहगार है, सहकार है, हमें मांगना नहीं आता, बिल मांग अता फरमा या अल्लाह। दुनिया में जितने मुसलमान हैं, जितने मुसलमान रहते हैं या अल्लाह, या इस दुनिया से चले गए हैं या अल्लाह, तेरे वहदनियत को कबूल करने वाले हैं या अल्लाह, तुझे मानने वाले हैं या अल्लाह, तो उन सब की मग़फ़िरत फरमा, उन सब को या अल्लाह जन्नतुल फ़िरदौस नसीब फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन आमीन बिरहमतिका। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ अज़ीज़ुर रहमान ख़ान मुग़ल फ्रॉम साफ़ पानी अमेरिका, और आप लोग जानते हैं कि साफ़ पानी अमेरिका जो है वो मुल्क भर के पसमानदा इलाकों में, ख़ुसूसन सिंध के जो शहर कराची है, कराची के पसमानदा इलाकों में जो है RO प्लांट नस्ब करता है, और इससे हट के थरपारकर के अंदर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स कर रहा है। वो रोज़ाना की बुनियाद पे ही वहाँ प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं हमारे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक और RO प्लांट यहाँ पे नस्ब किया है। कराची का एक टाउन है बल्दिया टाउन नंबर 3, उसकी एक कॉलोनी है देहली कॉलोनी। देहली कॉलोनी में देहली मस्जिद के नाम से एक जामिया मस्जिद यहाँ पर आबाद है। वहाँ पर हमने अपना 101 प्रोजेक्ट किया है, और इसको जो ना सदका जारिया किया गया है मोहम्मद हनीफ उमर, नसीम उमर और उनके दीगर फैमिली मेम्बरान को। तो ये इससे पहले भी हमारे साथ इस तरीके से ताउन कर चुके हैं। तो हम दुआगू हैं, और जो लोग पानी पिएंगे वो भी दुआगू हैं कि अल्लाह ताला इनका सदका जारिया अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मैं चाहूँगा कि मैं आपको दिखाऊँ कि अंदर किस तरह से RO प्लांट लगा हुआ है और वो कितनी कैपेसिटी का है। आप मेरे साथ आइए। ये RO प्लांट जो आपको नज़र आ रहा है मेरे अकब में, ये 5000 गैलन पर मुश्तमिल है। 5000 गैलन रोज़ाना की बुनियाद पर ये प्रोड्यूस करता है, मीठा पानी मुहैया करेगा, और साथ ही साथ
जो है ना मेरे बैक साइड पे एक आप जो टैंक देख रहे हैं 2000 लीटर का ये टैंक है, जिसमें खारा पानी यहाँ पर स्टोर होगा। फिर वो खारा पानी जो है यहाँ से फीड पंप में जाएगा, फीड पंप से वो मीडिया वेसल में जाएगा, मीडिया वेसल से जो है ना वो जो है हाई प्रेशर से जो है ना ये जंबो फिल्टर्स जो आपको नज़र आ रहे हैं इसमें, और इसके बाद फिर मेम्ब्रेन जो होती है जो कि पानी में से जो है ना वो नमक को कम करती है, ख़त्म करती है उसमें, और फिर उसके बाद जो है उसमें जो है ना मिनरल ऐड होंगे, और उस मिनरल ऐड होने के बाद हेड के ऊपर 2 टैंक्स रखे हुए, इसी तरह के 2 टैंक्स रखे हुए 2-2000 लीटर के, उसमें जाएगा, और वहाँ से वो होता हुआ पानी जो है फिर नीचे ग्रेविटी बेस के ऊपर नीचे आएगा। ये स्लिम फिल्टर लगाया हुआ है, यहाँ से होता हुआ ये आपको एक वाटर मीटर नज़र आ रहा है, वाटर मीटर बताएगा कि कितना पानी यहाँ से डिस्चार्ज हुआ है डिस्पेंसर पे। तो यहाँ पर फिर बेनिफिशरीज जो है ना यहाँ से इस टैप्स के थ्रू जो है वो पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो हमेशा की तरह हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इसी तरह से हमारे साथ साफ पानी के साथ जो है ना अपना ताउन जारी रखें, ताकि हम इस तरह के मज़ीद जो है ना प्रोजेक्ट कर सकें। मुख्तलिफ़ इलाकों में, पसमानदा इलाकों में मज़ीद बहुत सारे लोग जो हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं आपकी डोनेशन का कि आप लोग डोनेशन दें और उनके इलाकों में ना इस तरह के पानी मुहैया करने वाले प्लांट लगाए जा सकें। अब तक के लिए साफ़ पानी की टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बानी।